मैंने लिया है एक बैंगन, मैंने इसको कट कर लिया है। कट करने के बाद इसको हम धोएंगे। धोने के बाद उसके बाद मैं आलू काटूँगी। आलू कट करने के बाद फिर मैं प्याज कट करूँगी। प्याज करने के बाद ये सब मैंने कर लिया है। तेल ऑयल डाल दिया है, जीरा, प्याज, लहसुन अदरक का पेस्ट और टमाटर, बैंगन। ये मैंने मसाला बना कर ये मैंने ऐड कर दिया है। इसको हम भूनेंगे। भूनने के बाद देखिएगा, ये सब्ज़ी हमारी बनकर तैयार हो चुकी है।